बिजली की बचत और एसी की कूलिंग बेहतरीन, ये एक आप तरीका अपनाएं तो इंशाल्लाह आपकी बहुत ज़्यादा सेविंग हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है गुलफाम शहजाद, मैं फ्रिज और एसी का मैकेनिक हूँ। मैं मौजूद हूँ मोलन के चट्ठा में और ग्री कंपनी का 1.5 टन का एसी हम इंस्टॉल करने के लिए आए हैं। आप भी बिजली के बिल से बहुत तंग हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। घर के लिए हमेशा 1.5 टन का एसी परचेज करें, ना कि 1 टन का। इसको ओपन कर लिया है, इसके साइज वगैरह लिख लेते हैं और जो उनकी प्लेट रख के दीवार के ऊपर अच्छे तरीके के साथ इसके निशान वगैरह लगा लेंगे। पहले के ऊपर लेवर रख के हमने निशान लगा के ड्रिलिंग करके पहले इसमें हमने गट्टी-खड़ पेच लगाने हैं ताकि प्लेट हमारी अच्छे से दीवार के साथ हैंग हो जाए। पेच लगाने के लिए मैं यूज़ करता हूँ ये ड्रिल, बहुत ये मेरे काम को आसान बनाती है। 2 इंच का सुराख करने के लिए पहले अंदर वाली साइड से एक आर पार सुराख हमने करना है, उसके बाद फिर बाहर वाली साइड से कोर कटर की मदद से हम इसके अंदर 2 इंच का होल करेंगे। होल हमारा बहुत खूबसूरत तरीके से हो चुका है। अब बारी आती है इंडोर को हैंग करने की। सबसे पहले इसकी वायर को बाहर निकालेंगे और इसका इंडोर यूनिट जो है उसको दीवार के साथ खूबसूरती के साथ हैंग कर लेंगे। अगर आपकी प्लेट बिल्कुल सीधी लगेगी तो ही आपका इंडोर भी सीधा होगा। लेवल का बहुत इधर अहम किरदार है। आउटडोर यूनिट को ओपन कर लेंगे और इसका आउटडोर यूनिट बाहर निकाल लेंगे। आउटडोर यूनिट के डब्बे में 10 फुट पाइप कंपनी साथ भेजती है और इसके साथ एक ड्रेन पाइप भी होता है। ग्री कंपनी का 1.5 टन का ये इन्वर्टर एसी है, बहुत ही ये फेवरेट मॉडल है। ग्री कंपनी में इस टाइम सबसे अच्छा जो मुझे पसंद है वो है इसका एरी सीरीज मॉडल, बहुत ही अच्छा है बड़े आउटडोर यूनिट वाला। आउटडोर यूनिट को उठा लेंगे और सीधा लेके जाएंगे इसको सीढ़ियों के रास्ते से छत के ऊपर। आउटडोर यूनिट इसका कोई बहुत ज़्यादा वजनी तो नहीं होता, लेकिन फिर भी इसका ठीक ठाक वजन होता है। फाइनली हम आ गए छत के ऊपर, इसको नीचे उतार के अपनी जगह पे इसको अच्छे से एडजस्ट करते हैं। इंडोर यूनिट के जो पाइप हैं इनमें हम इनर बैंडर को डाल के इनको सीधा ऊपर की तरफ कर लेंगे। जो पिछली वीडियो में मिस हो गई थी चीज़, वो इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके पाइप कैसे सीधे करके हमने टाइट किए हैं। ये पहले हम बड़ा पाइप जो सेक्शन लाइन है इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। पाइप टाइट करते वक्त हमेशा इसकी चीज़ को श्योर करना चाहिए कि गैस वगैरह ना लीक हो, क्योंकि इसको सीधा रख के कॉलर फिर इसको टाइट करना चाहिए। पिछली वीडियो में हमने एसी लगाया था जामिया मस्जिद गौसिया में डेला चट्ठा में, वो भी ग्री कंपनी का ही एसी था। बहुत कमाल की फिटिंग हुई थी उधर भी, लेकिन उधर हमें थोड़ा सा मसला ये हुआ था कि लेंटर में होल करना पड़ा था। अब बारी आ जाती है डिस्चार्ज पाइप की। इसको भी अच्छे तरीके के साथ सीधा करके चाबी रेंच के साथ इसको टाइट कर लेते हैं। पाइपों को खूबसूरती के साथ बेंड करने के बाद मैं इसकी आउटडोर यूनिट के जो सेक्शन लाइन है पहले उसको टाइट करता हूँ। सेक्शन हमारा बेहतरीन तरीके के साथ टाइट हो चुका है। अब बारी आ जाती है छोटे पाइप लिक्विड लाइन की। इसको डिस्चार्ज भी कहते हैं, ये भी हमने अच्छे से टाइट कर लिया है। डिस्चार्ज को टाइट करने के बाद बारी आ जाती है आउटडोर यूनिट के कनेक्शनों की। कनेक्शन हमने सेम तरीके के साथ करने होते हैं। जो कलर हमने नीचे L1 L2 पे लगाना है वही हमने ऊपर भी सेम कलर के साथ कनेक्शन इसका करने होते हैं, तभी इन्वर्टर एसी ऑपरेट होता है। वैसे अगर एक भी वायर इधर उधर हो जाए तो ये एसी ऑन नहीं होता, एरर शो कर देता है। इसलिए कनेक्शन बिल्कुल सेम तरीके से करने लाजिम हैं। अब हमने इसको वैक्यूम कर लिया है और इसकी गैस को ओपन करते हैं। दोनों साइडों पे जग लगा के हमने इसको अच्छे से गैस इसकी जो है ना वो ओपन करनी है। पहले डिस्चार्ज लाइन, उसके बाद फिर इसकी जो सेक्शन लाइन है इसको भी हम Allen की मदद से ओपन कर लेंगे। गैस ओपन करने के बाद इसकी जो लीकेज है वो दोनों साइडों से अच्छे तरीके के साथ चेक करनी लाजमी है। रिमोट की सेटिंग मैं रिकमेंड करता हूँ कि 28 पे चलाएं और फैन की स्पीड ऑटो पे रखें। आज का काम हमारा कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। काम आपको कैसा लगा, आपकी राय बहुत ज़रूरी है।